गट जो है आपके शरीर का इंजन है। Alright. ओके, आपकी गाड़ी का इंजन है ये। Okay. अगर इंजन खराब हो गई तो गाड़ी कितनी भी महंगी हो, कितना भी अच्छा पॉलिश लगा दिया हो, कितना भी अच्छा लोगो हो, शायद वो मर्सिडीज हो या BMW हो, लेकिन अगर इंजन खराब है तो वो गाड़ी किसी काम का नहीं है। ओके, Right, right. तो आपके बॉडी में जितने एसेंशियल ऑर्गन्स है, क्रिटिकल ऑर्गन्स है, जैसे ब्रेन, हार्ट, लिवर, किडनी, इंटेस्टाइन, एनीथिंग, इवन योर स्किन, इवन योर हेयर, सब कुछ गट के ऊपर डिपेंड करता है कि गट कितना हेल्थी है, तब भी बाकी के ऑर्गन्स को न्यूट्रिशन मिलेगा।